نحمده ونصلي على رسول الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا عزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم موت ایک سخت تھا جس کا غلامی ہے نام مکروفن خارجی کاش سمجھتا غلام ایک غلامی سے ہے روح تیری مزمحل سینے بے سوز میں ڈھونڈ خودی کا مقام محترم مقام جناب سہرائی صاحب جنرل سیکرٹری تحریک حریت جناب سمجھی صاحب جنرل سیکرٹری کل جماعت حریت کانفرنس جناب زاہد صاحب جناب زرگر صاحب جناب ڈاکٹر صاحب بزرگ حضرات عزیز جوانوں بیٹیوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ہاں یہ میں بھول گیا محترم شاہ صاحب مجھے معاف کریں گے سب سے پہلے آئے ہیں آج کے اس اجتماع میں مجھے افسوس ہے میں بھول گیا ان کا نام تو یہ آیت جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس کا میں ترجمہ اور اس کے بارے میں جو ایک تشریحی نوٹ ہے وہ میں آپ کو سناؤں گا ملکہ نے کہا کہ بادشاہ جب کسی ملک میں آ گھستے ہیں تو اسے خراب اور اس کی عزت والوں کو ذلیل کر دیتے ہیں یہی کچھ وہ کیا کرتے ہیں یہ سورہ نمل کی آیت نمبر 34 ہے اس کا تشریحی نوٹ بہت ہی اہم اور بہت ہی معنی خیز تھا اس ایک فقرے میں اس کو آپ بات غور سے سنیے اس تشریح میں آپ ٹھیک طرح سمجھیں گے کہ بھارت ایک سامراج کی حیثیت سے یہاں ہم پر مسلط ہے اور جب کہیں کوئی سامراج کوئی امپیریلزم کسی قوم پر مسلط ہو جاتا ہے تو وہ کیا اس کے کارنامے کیا ہوتے ہیں اور اس کا انداز کار اور طریقہ کار کیا ہوتا ہے اس ایک فقرے میں امپیریلزم اور اس کے اثرات و نتائج پر مکمل تبصرہ کر دیا گیا ہے بادشاہوں کی ملکگیری اور فاتح قوموں کی دوسری قوموں پر دست درازی کبھی اصلاح اور خیر خواہی کے لیے نہیں ہوتی اس کی غرض یہ ہوتی ہے کہ دوسری قوم کو خدا نے جو رزق دیا ہے وہ اور جو وسائل و ذرائع عطا کیے ہیں ان سے وہ خود مطمئن ہوں اور اس قوم کو اتنا بے بس کر دیں کہ وہ کبھی ان کے مقابلے میں سر اٹھا کر اپنا حصہ نہ مانگ سکے وہ عزت دار کو ذلیل اور ذلیل ترین اوصاف لوگوں کو عزت دار بنا کے پیش کرتے ہیں اس غرض کے لیے وہ اس کی خوشحالی اور طاقت اور عزت کے تمام ذرائع ختم کر دیتے ہیں اس کے جن لوگوں میں بھی اپنی خودی کا دم دائیہ ہوتا ہے جیسے کوئی سر اٹھا کر چلنے کی کوشش کرتا ہے لیکن اس کے لیے کیا کرتے ہیں وہ جن لوگوں میں اپنی خودی کا دم دائیہ ہوتا ہے انہیں کچل کر رکھ دیتے ہیں جیسے آپ دیکھ رہے ہیں جموں کشمیر میں یا بھارت میں کس طرح کچلا جا رہا ہے ان لوگوں کو جو اپنا حق مانگتے ہیں جو اپنی خودی کی حفاظت کرتے ہیں
جو اپنی اپنے دین اور اپنے مذہب پر قائم رہنا چاہتے ہیں ان کو کس طرح طاقت کی بنیاد پر کچلا جا رہا ہے, کچل کر رکھ دیتے ہیں. اس کے افراد میں غلامی, خوشامد, ایک دوسرے کی کاٹ, ایک دوسرے کی جاسوسی, فاتحہ کی نقالی, اپنی تہذیب کی تحقیر اور فاتح تہذیب کی تعظیم. جیسے آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ بھائی مسلم منچ بنایا ہے بی جے پی نے اور آر ایس ایس نے, اور اس میں آپ دیکھیں گے کہ مسلمان رکھے گئے ہیں. اب آپ خود اندازہ کریے کہ جس پارٹی کا آرگن, جس پارٹی کا اصول اور اس کا منصوبہ یہ ہو کہ وہ مسلمانوں کو مسلمان نہ رہنے دیا جائے, نام رہے ان کا لیکن کام ان کا عمل اسلام کے مطابق نہیں ہونا چاہیے. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ مسلمان اس دائرے میں جا رہا ہے. وہ مسلمان بہرحال نام کا تو مسلمان رہے لیکن جہاں تک دین اور ایمان کا تعلق ہے وہ اس سے محروم ہو رہے. ایک دوسرے کی جاسوسی, فاتح کی نکالی, اپنی تہذیب کی تحقیر, فاتح تہذیب کی تعظیم, اور ایسے ہی دوسرے کمینہ اوصاف پیدا کر دیتے ہیں جیسے ہمارے معاشرے میں پیدا کیے جا رہے ہیں, اور انہیں بتدریج اس بات کا کھوگر بنا دیتے ہیں کہ وہ اپنی کسی مقدس سے مقدس چیز کو بھی بیچ دینے میں تعامل نہ کریں. یعنی سب کچھ بیچ دیتے ہیں, عزت بھی, آبرو بھی, اور اپنی اپنے رسائل وسائل اور ذرائع بھی, اپنی تہذیب بھی, اور اپنا عقیدہ بھی, اور اپنا دین ایمان بھی بیچ کھانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں جیسا آپ گرد پیش میں دیکھ رہے ہیں. تعامل نہ کریں اور اجرت پر ہر ذلیل سے ذلیل خدمت انجام دینے کے لیے تیار ہو جائیں. تو یہ اس آیت میں جو کچھ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اس کے یہ نتائج آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. عنوان جو آج کے سیمینار کا ہے وہ ہے آر ایس ایس کے منصوبے اور ہماری ذمہ داری. تو سب سے پہلے میں آپ کو یہ یاد دلاؤں گا کہ 5 جنوری 2015 کے بعد ہماری طرف سے یہ پہلا سیمینار منعقد ہو رہا ہے, اور سب سے پہلے اس سیمینار میں, اس اجتماع میں ہم نیپال کے زلزلے کے سانحے میں جو لوگ مر گئے ہیں اور جن کی تعداد 5,000 سے زیادہ ہو چکی ہے, 8,000 زخمی ہیں اور بہت سے لوگ ابھی لاپتہ ہیں, ہم ان کے غم میں اور دکھ میں برابر کے شریک. بھارت میں بھی کئی صوبوں میں کچھ لوگ مارے گئے ہیں, زلزلہ کی زد میں آئے ہیں, ان کے لیے بھی ہم کہیں گے کہ ان کے دکھ اور درد میں بھی ہم برابر کے شریک ہیں. اور کشمیر کے بھی کچھ لوگ جو نیپال میں تھے وہ بھی زخمی حالت میں یہاں واپس لائے گئے ہیں. اخبار میں میں نے پڑھا ایک بزرگ خاتون کا کہ ان کا لڑکا جاوید احمد شاہ وہ بھی لاپتہ ہے, اور میں ان کی والدہ کے دکھ درد میں برابر کا شریک ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے لب کی جگر جاوید شاہ کو محفوظ رکھے اور وہ زندہ واپس آ جائیں تاکہ ان کی والدہ کا جو درد ہے, جو کانٹ ہے, وہ دور ہو جائے. آج کا جو موضوع ہے, آپ نے مقرر حضرات کی تقریریں سنی, اپنی جگہ سب تقریریں بڑی اہم تھیں, خاص طور زرگر صاحب نے آپ کو آر ایس ایس کے بارے میں بتایا کہ ان کی کتنی شاخیں ہیں, ان کے کتنے منصوبے ہیں,
और इतने इनके कितने इरादे और अजाइम हैं, और फिर आखिर पर डॉक्टर साहब ने बड़े मुख्तसर और जामे अंदाज में जो आपको बताया कि इनके इनका नक्शा क्या है और यहाँ ये गिरदुपेश के मुल्क के बारे में क्या इरादे रखते हैं। मैं आपको बताऊंगा इस अनुमान के बारे में कि आरएसएस एक नजरियाती पार्टी है, इनके पास एक आइडियोलॉजी है और इस आइडियोलॉजी का आइडियोलॉजी से ही मुकाबला हो सकता है, इसके बगैर नहीं। आइडियोलॉजी इनकी ये है कि ये ताकत की बुनियाद पर अपना फलसफा और अपना प्रोग्राम मनवाना चाहते, ताकत की बुनियाद। और इनके जो मंसूबे हैं उनमें, उनको अमलाने में और लोगों पर मुसल्लत करने में उनमें कोई अखलाकी और इंसानी कदरों का कोई एहतराम नहीं है। ये बुनियादी बातें हैं जो आपको समझनी चाहिए कि इनकी आइडियोलॉजी के बारे में, कि ये हिंदू मजहब और हिंदू कल्चर और हिंदू शिनाख्त और हिंदू फलसफा लोगों पर मुसल्लत करना चाहते हैं ताकत की बुनियाद। अगर आइडियोलॉजी के साथ इनका आर्गुमेंट होता और ये दलील लेकर सामने आ जाते तो कोई एतराज नहीं था। हर मुल्क में और हर इंसानी समाज में नजरियात होते हैं और नजरियात फैलाने का हर एक को हक है, लेकिन उसमें ताकत का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। हमें जो आरएसएस के साथ बुनियादी इख्तिलाफ है और हम जो इनकी आइडियोलॉजी को चैलेंज करने के अहल हैं, हक में हैं, वो यही है कि भाई आपकी आइडियोलॉजी जो आप ताकत की बुनियाद पर मुसल्लत करना चाह रहे हैं ये आलमी इंसानियत के लिए काबिल कबूल नहीं हो सकती। आलमी इंसानियत के ये इनका सबसे ज्यादा जो नजरिया है और जो इनका प्रोग्राम है ये इंसानियत को तकसीम करते। इनकी आइडियोलॉजी में मुसलमान और खासतौर ईसाई भी, मुसलमान और ईसाई एक ही सप में रखकर ये उनको मिटाना चाहते, उनके दीन को, उनकी तहजीब को, उनके कल्चर को, उनकी जुबान को, उनकी रिवायात को और उनके माजी को, सबको मिसमार करना चाहते। तो इस बारे में हम उनसे कहेंगे कि आपका ये जो नजरिया है ये इंसानियत के लिए काबिल कबूल नहीं है। इंसानियत का दर्जा ये है कि जो हमारे अल्लाह ने इंसान को मर्तबा बख्शा है वो मर्तबा इंसान का उसका हर हाल में तहफुज रहना चाहिए, तहफुज होना चाहिए, और वो सिर्फ इस्लाम कर सकता है। मैं चैलेंज करता हूं बगैर किसी खौफ तर्दीद के कि इंसानी कदरों और अखलाकी कदरों का तहफुज सिर्फ इस्लाम कर सकता है, कोई और इज्म नहीं, कोई और फलसफा नहीं। इस्लाम इंसान को शर्फ बख्शता है, वलकद करमना बनी आदम, हमने आदम को शर्फ बख्शा। इस्लाम इंसान को रंग की बुनियाद पर, नस्ल की बुनियाद पर, जात पात की बुनियाद पर, पेशे की बुनियाद पर, हैव्स और हैव नॉट्स की बुनियाद पर तकसीम नहीं करता है, वतनियत की बुनियाद पर तकसीम नहीं करता है, दरियाओं और पहाड़ों के बुनियाद पर तकसीम नहीं करता है। इस्लाम सारे दुनिया के इंसानों को औलाद आदम का दर्जा देता है और उसका एहतराम करना, उसको माल का तहफुज, जान का तहफुज, इज्जत का तहफुज, आबरू का तहफुज और उनकी इबादतगाहों का तहफुज, ये इस्लाम उसकी जमानत देता है और ये लोग उसकी जमानत नहीं देते।
ये लोग ताकत की बुनियाद पर मुसलमानों को या तो मारना चाहते हैं, मारेंगे, या उनको मुल्क बदर करेंगे, या उनको रिश्वत देकर या दबाव डालकर हिंदू बनाएंगे। ये इनका फलसफा है, लेकिन हमारे नजदीक ये फलसफा इंसानियत के लिए जहर हलाल की हैसियत रखता है, और इसी बुनियाद पर हम पर ये फर्ज आयद होता है हम इस चैलेंज को उसका जवाब दें और इसको कबूल करें और ये कहें कि ऐसा फलसफा इंसानियत के लिए काबिल कबूल नहीं हो सकता। इस्लाम कहता है या अय्युहन नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन वा उन्सा वा जअलनाकुम शुउबन वा क़बाइल लितअरफू इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम इन्नल्लाहा अलीमुन ख़बीर। दुनिया के इंसानों, हमने तुम्हें एक माँ बाप से पैदा किया है और तुम में ये जो कबीले हैं ये सिर्फ पहचान के लिए हैं, तुम में सिर्फ वो अच्छा है जिसका करेक्टर अच्छा हो, जिसका किरदार अच्छा हो, जिसमें दियानत हो, जिसमें अमानत हो, जिसमें खुददारी हो, जो शर्म हया का हामिल हो और जो इज्जत व आबरू का हामिल हो, उस वो बेहतर है, चाहे वो मोची हो, चाहे वो झाड़ू देने वाला हो, चाहे वो कोई बड़ा हो या छोटा हो। ये इस्लाम की ही देन है, इस्लाम के ही एक, मैं आपसे अर्ज करूंगा, एक फखरिया जिसको हम एक उसूल कहेंगे वो है। और इस्लाम ही ये कहता है या अय्युन्नासु इन्ना खलक या अय्युन्नासु या अय्युन्नासु तक्कू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक मिन्हा ज़ौजहा व बस्सा मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसा व तक्कुल्लाहा अल्लज़ी तसाअलूना बिही वल अरहाम इन्नल्लाह कान अलैकुम रकीबा। सूरह अन्निसा की पहली आयत है, यानी तुम सब इंसानों को एक माँ बाप से पैदा किया गया है और उनके अज़दवाजी ताल्लुकात के नतीजे में हमने दुनिया में बहुत से इंसान पैदा किए जिनमें मर्द भी हैं और ख़वातीन भी हैं। और फिर अल्लाह, तुम्हें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि अपने रिश्तों को तुम महकूम और मुस्तकम रखो और ये यकीन रखो कि अल्लाह ताला तुम पर निगरान है। और इस्लाम इंसान में इंसानी ये कहता है मुमिना आयाती अन खलकुकुम मिन तुराबिन सुम्मा इज़ा अंतुम बशरुन तंतशरून। सूरह रूम की आयत है, अल्लाह ताला फरमाता है मैंने तुम सबको मिट्टी से पैदा किया है और फिर तुम इंसान बनकर दुनिया में घूम फिर रहे हो। ये इस्लाम ही इंसानियत का जो तहफ्फुज़ कर रहा है वो इस्लाम है। और इसलिए जो आरएसएस का जो ये मंसूबा है, उनकी ये जो आइडियोलॉजी है कि वो अपने मजहब को या अपनी कौमियत को दूसरों पर मुसल्लत करना चाह रहे हैं ताकत की बुनियाद पर, ये काबिल कबूल नहीं हो सकता है। और इसका इलाज क्या है? इसका इलाज है इस्लाम। और इस्लाम ही, जब तक मुसलमान इस्लाम को अपना ज़ाबिता हयात समझकर आगे न बढ़ाए, दूसरों तक न ले जाए, उस वक्त तक मुसलमान का हक अदा नहीं हो सकता है। चाहे आप कितने बिल्डिंगी बनाएं और कितने मनसब हासिल करें और कितनी तादाद आपकी हो, लेकिन जब तक आप वैसे थे मुसलमान अपना मनसबी फरीजा अंजाम देने के लिए काम नहीं करेंगे, इंसानियत की बेहूदी के लिए, इंसानियत के फलाह के लिए, इंसानियत की कामयाबी के लिए, इंसान के दुनिया और आखरत बेहतर बनाने के लिए जब तक आप काम नहीं करेंगे, उस वक्त तक ना आपकी दुनिया बनेगी और ना आपका आखरत संवरेगा। इसलिए ये पहली जिम्मेदारी आप पर ही आयद होती है। आरएसएस का मंसूबा, जहाँ तक हिंदुस्तान में हम देख रहे हैं कि वहाँ के मुसलमानों को वो जबरन और उनको उन पर ज्यादती करके या उनको उन पर दबाव डालकर या बाज़ औक़ात उनको रिश्वत देकर अपने दायरे में लाने की कोशिश करते हैं, उसका बहरहाल हिंदुस्तान के मुसलमानों पर ये जिम्मेदारी आयद होती है कि वो इसका सदभाव करें। और उसके सदभाव के लिए उनको बहरहाल यकजा होना है, उनको कयादत का ये इंतखाब करना चाहिए और इस्लाम की बुनियादों पर ही वो इसका मुकाबला कर सकते हैं। कल के अखबार में एक मजमून आया है कि हमको जीने दो, हमको जीने दो। मुसलमान एक जवान ने लिखा है और उसने मिसालें दी हैं कि भाई गुज़श्ता दिनों
किसी वो पांच छह लड़के जो सिमी के थे उनको हथकड़ियां पहनाकर ले जाया जा रहा था और फिर उनको ये इल्जाम दिया गया कि ये भागने वाले थे इसलिए हमने उनको कत्ल किया। हालांकि वो उन पर हथकड़ियां बनी हुई थी, वो कैसे भाग सकते थे, लेकिन मुसलमानों को इस तरह वहां बेदर्दी के साथ कत्ल किया जा रहा है और फिर उन्हीं पर इल्जाम दिया जा रहा है कि ये भागने वाले थे। तो हिंदुस्तान के का मुसलमान जो है वो बहरहाल अपनी बका की जंग लड़ रहा है और उसको अपनी अपनी ये जंग जो है वो एक इस्लामी उसूलों के तहत और इस्लामी कवायद और इस्लामी उसूलों के तहत ही उसको लड़ना चाहिए और उसके बारे में अपने अंदर एक कुव्वत पैदा करनी चाहिए। मैं आपसे अर्ज कर रहा था कि इस्लाम और ये जो आरएसएस के अजाइम हैं, इन अजाइम में सबसे बुनियादी बात यही है कि वो इंसान को तकसीम करते हैं और इंसान को तकसीम करके उनको फिर दबाने की कोशिश करते हैं। और यही मसला आप देख रहे हैं कि भाई घर वापसी का मसला नारा देते हैं, घर वापसी मतलब क्या है कि आज से सदियों पहले अगर कोई हिंदू था तो वो सदियों पहले का जो हिंदुइज्म है उसकी तरफ वापस आ जाए। अब सदियों से यहाँ जो मसलन कश्मीर की मिसाल हम दे देंगे कि भाई यहाँ 600 साल से पहले यहाँ लोग हिंदू थे और उन्होंने इस्लाम कबूल किया, उन पर कोई जबर नहीं हुआ, यहाँ कोई फौज नहीं आई, यहाँ कोई गन लेकर बंदूक लेकर नहीं आया, यहाँ कोई बम लेकर नहीं आया उनको मुसलमान बनाने के लिए। उनको इस्लाम की तालीम दे दी गई, उनको बताया गया कि इस्लाम क्या है, किस तरह ये एक तहजीब एक एक बहुत ही इंसान के लिए बहुत ही काबिल कबूल एक दीन है और एक काबिल कबूल दीन है और अल्लाह का भेजा हुआ है, इसमें सारे दुनिया के जो मसाइल हैं इंसान के उसमें उन मसाइल का हल है इसमें और कामयाब हल लोगों ने कबूल किया। अब आप 650 साल के मुसलमान को फिर हिंदू बनाना चाहते हैं और दावा ये कर रहे हैं कि तुम्हारे आबाओ अजदाद सदियों पहले हिंदू थे, आज फिर हिंदू बन जाओ। लेकिन ये चीजें बहरहाल हम आरएसएस तक ये पैगाम पहुंचा देना चाहते हैं कि ये चीजें कामयाब होने वाली नहीं है और कभी किसी भी हाल में ये आपके मंसूबे कामयाब नहीं होंगे क्योंकि ये इंसानियत के खिलाफ है, ये नेचर और फितरत के खिलाफ है जो कुछ आप कर रहे हैं। और फिर एक साहब ने कहा कि भाई हम मुसलमानों को जो यहाँ इस्लाम का नाम लेते हैं, जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान का नाम लेते हैं, उनको उठाकर पाकिस्तान भेज दिया जाए, हम उनसे उन तक ये बात पहुंचा देना चाहते हैं। सेंड सेपरेट लीडर्स टू पाकिस्तान, आरएसएस टू गवर्नमेंट, यानी आरएसएस वाले गवर्नमेंट से कहते हैं कि जो जम्मू कश्मीर की हदूद में जो लोग पाकिस्तान का नाम लेते हैं और पाकिस्तान का नारा देते हैं या पाकिस्तान का झंडा खड़ा करते हैं लहराते हैं उनको पाकिस्तान भेज दिया जाए, हम उन तक ये पैगाम पहुंचा देना चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर का खिता ये पाकिस्तान और भारत का हिस्सा नहीं है, ये मुतनाज़ हिस्सा है। जम्मू कश्मीर इज अ डिस्प्यूटेड टेरिटरी एंड द पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर आर डिमांडिंग राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन, और ये राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन जो है ये जम्मू कश्मीर के आवाम को दिया गया है अक्वामे मुत्तहदा की 18 करारदादों में। हम आरएसएस वालों को ये बता देना चाहते हैं कि ये करारदादें आपकी हुकूमत ने आपकी आपकी कयादत ने तस्लीम की हैं, 18 करारदादें जिनमें यह तस्लीम किया गया है कि जम्मू कश्मीर इज अ डिस्प्यूटेड टेरिटरी, इट इज नॉट पार्ट ऑफ इंडिया नीदर पाकिस्तान, जब तक यहाँ के लोग इस्तिस्वाबी राय-आमा के जरिए अपने मुस्तकबिल का फैसला न कर सकें उस वक्त तक जम्मू कश्मीर का जो खिता है ये मुतनाज़े है। इसलिए हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर मुतनाज़ा खिता है और यहाँ की जो मुस्लिम आबादी है वो और जो हिंदू यहाँ के हैं, जो डोगरा जम्मू कश्मीर के हैं सिटीजन हैं और सिख भाई हैं, सब हमारे इंसानी रिश्ते के भाई हैं और हम उनका हक तस्लीम करते हैं जम्मू कश्मीर के खिते में। हम इस सोसाइटी को, हम जम्मू कश्मीर के जो तीनों हिस्से हैं
कश्मीर है, जम्मू है, लद्दाख है, हम जम्मू कश्मीर की इकाई को तकसीम करने के हक में नहीं है और हम कभी इंशाल्लाह जितना हमसे मुमकिन हो सके हम जम्मू कश्मीर की वहदत को बरकरार रखना चाहते हैं। ये पाकिस्तान भेजने का आपका जो नारा है ये बिल्कुल गैर हकीकी है और काबिले इस्तेदाद है, इसको मुस्तरद करते हैं हम पूरी कुव्वत के साथ कि हम यहाँ के बसने वाले हैं और यहाँ पर जो फौजी कब्जा है हम उनको ये बता देना चाहते हैं कि आपका ये फौजी कब्जा अब इंशाल्लाह इंशाल्लाह इस फौजी कब्जे को खत्म करेंगे। ये फौजी कब्जा हमेशा नहीं रहेगा, हम इसको कभी कबूल नहीं करते हैं। ये फौजी कब्जा है, जबरी कब्जा है, बंदूक की बुनियाद पर आप लोग जम्मू कश्मीर के 1,30,00,000 लोगों के सीनों पर मोंग दल रहे हो और हम इसके खिलाफ लड़ते रहेंगे जिंदगी के आखिरी लम्हात तक, हम इंशाल्लाह लड़ते रहेंगे। और मैं आपको बताऊंगा कि जब तक जब हम अपनी कमजोरियां दूर करेंगे, अब इस वक्त जो हमारी आजादी की मंजिल तक जाने में जो रुकावटें हैं, मैं आपको बताऊंगा कि ये रुकावटें गैर की नहीं है, ये हमारी अपनी रुकावटें हैं। हम खुद कमजोर हैं, हम खुद वो चीजें करते हैं जो चीजें हमें अपनी आजादी की मंजिल से दूर कर रहे हैं। हमने आप लोगों से कहा 2014 में वो वोट न डालिए, लेकिन आप लोगों ने वोट डाले और इस वोट डालने से आपने हिंदुस्तान की गुलामी की जंजीरों को मजबूत बनाया। तो ये कमजोरियां आपको दूर करनी है। हम आपसे कहते हैं कि भाई आप मुसलमान हो, लेकिन ये मुसलमान नाम का ही न रहिए, आप काम का मुसलमान बनिए, अपने घरों में इस्लाम लाइए। लेकिन हमारे घरों का क्या हाल है, आप अपनी लड़कियां भारत भेजते हैं ट्यूशन के लिए और लड़कियों को आप इस तरह जो घरों में आपका जो इस्लामी माहौल होना चाहिए वो इस्लामी माहौल आप घरों में पैदा नहीं करते हैं और इस तरह आप वो काम करते हैं जिससे अल्लाह ताला हमसे नाराज हो जाता है। इसलिए हमारी जिम्मेदारी बनती है कि आरएसएस के मंसूबों को नाकाम बनाने के लिए, इनको मुस्तरद करने के लिए हमें इस्लामिक आइडियोलॉजी को अपनाना है और हर हैसियत से अपनाना है, मानन भी और अमलन भी, माना के लिहाज से भी और अमली लिहाज से भी, उसी वक्त हम कामयाब हो सकते हैं। और फिर आप देख लीजिए कि ये नारे जो दिए जा रहे हैं कि भाई यहाँ हिंदू बरादरी, अब देखिए आप यानी कितना गुज़श्ता 20-25 साल में कितना प्रोपेगेंडा किया गया कि हिंदुस्तान यहाँ से हिंदुस्तान की मुख्तलिफ हिस्सों में और फिर आलमी सतह पर भी कि भाई यहाँ हिंदुओं का मसक्कर हुआ है 1990 में। हालांकि हकीकत हाल ये है कि जो सरकारी आदादोशुमार हैं उनकी रूह से 219 अफराद हिंदू भाइयों के और हिंदू बरादरी के मारे गए, 219, और इसके मुकाबले में आप देख लीजिए और फिर कितने कितने कुंभों ने यहाँ से हिजरत की है, 34,202 कुंभे जिन्होंने हिजरत की है यहाँ से, और हम उनकी वापसी के लिए हम कभी यानी हमने हमें से मैंने दावा से कहा है, कई बार कहा है कि जम्मू कश्मीर की हदूद में जितने भी मुसलमान रहते हैं एक फर्द भी हिंदू बरादरी के वापस आने में उसके मुखालिफ नहीं है। लेकिन हम कहते हैं कि उनके लिए जो आप अलग जोन्स बना रहे हैं, अलग शहर भर बसा रहे हैं, अलग कस्बे बसा रहे हैं, वो हम नहीं समझते कि वो यहाँ मुफीद रहेगा, ना हिंदू बरादरी के लिए मुफीद रहेगा और ना मुसलमानों के लिए मुफीद रहेगा और ना किसी भी अखलाकी और कानूनी हैसियत से इसका जवाब है। वो आ जाए जैसे मैंने 15 अप्रैल को भी यहाँ अपनी तकरीर में कहा कि 20,00,000 के बजाय आप उनको मकान बनाने के लिए 30,00,000 दे दीजिए, हमारी तरफ से कोई एतराज नहीं होगा, लेकिन अपनी अपनी जगहों पर वो मकान बनाए, अपनी अपनी जगहों पर जैसे पहले सुपुर्द रखते थे आज रखें, और जिस तरह हम भाइयों की तरह और नेक हमसायों की तरह रह रहे थे उसी तरह वो भी रहेंगे। या हमारे सिख भाई रहते हैं यानी वो उन्होंने हिजरत नहीं की और वो बड़े अच्छी तरह वो रह रहे हैं, हम लोग हमारे जो मुसलमान हमसाए हैं उनके उनको उनके साथ अच्छे ताल्लुकात हैं,
और हिंदू बरादरी के भी कोई 10,000 के करीब लोग यहाँ रह रहे हैं, खुशी से रह रहे हैं, उन्हें कोई तकलीफ नहीं पहुंच रही है। और हम ये जमानत देते हैं, गारंटी देते हैं, अगरचे जम्मू कश्मीर का मुसलमान 7 लाख फौज और फिर पुलिस और फिर 28,500 VDCs के बंदूक जो जम्मू सूबे में, जो चिनाब वैली में और फिर पीर पंजाल एरिया में और खास जम्मू में, जो फौज के अलावा पुलिस के अलावा जो 28,500 गन हैं VDCs को दिए गए हैं, उनके नरगे में जम्मू का मुसलमान है और वो तरस रहा है, उसको सांस लेने की भी इजाजत नहीं दी जा रही है, इतना वो दबाव में लाया गया है। और अफसोस इस बात का है कि हम लोगों को शबीर शाह जाना चाहें, यासीन साहब जाना चाहें, कोई और साहब जाना चाहें, हम जाना चाहें, लेकिन हमें वहां जाने की इजाजत नहीं जाने देते। इस तरह ये जो हिंदुस्तान की पॉलिसी है वो जम्मू को अलग कर रहे हैं, जम्मू के बारे में समझते हैं ये तो हमारा हिस्सा है, यहाँ हमारा कंट्रोल है, अब वेली का मसला है, वेली में कुछ को कत्ल करेंगे और कुछ को मुल्क बदर करेंगे और कुछ को हिंदू बनाएंगे, और इस तरह ये इसको हिंदू स्टेट बनाना चाहते हैं। और ये मसक्कर करना और कत्ल करना इज्तिमाई तौर मुसलमानों को, ये बहरहाल रिवायत रही है, जैसे अभी आपने सुना कि किस तरह हैदराबाद में इन्होंने फौजी कब्जा किया, पुलिस कब्जा किया, और आपको याद नहीं बताया होगा, आपको याद नहीं होगा कि वहाँ 24,000 मुसलमान कत्ल किए गए हैदराबाद पर कब्जा करने के लिए, और फिर जूनागढ़ पर कब्जा करने के लिए, और फिर अक्टूबर नवंबर 47 में 5 लाख मुसलमानों को जम्मू में कत्ल किया गया और लाखों को मुल्क बदर कर दिया गया, हालांकि जम्मू में मुसलमानों की अक्सरियत थी, 61% वहाँ मुसलमान थे, लेकिन आज वो अकलियत में हैं। तो ये सब चीज़ें जो हो रही हैं ये भारत का तशद्दुद है, बर्बरियत है, भारत का स्टेट टेररिज्म है, जिसका हम गुज़श्ता 67 साल से मुकाबला कर रहे हैं, लेकिन हमें किसी हाल में मायूस नहीं होना चाहिए, बल्कि हमें इस्तेकामत का मुजाहरा करना चाहिए, हमें यकीन रखना चाहिए कि हम सदाकत पर है और इंशाअल्लाह अल्लाह सदाकत को साथ देगा और हम इंशाअल्लाह भारत के पंजे इस्तेदाद से आज़ाद हो जाएंगे। इस तरह ये जो मसाइल हमारे सामने हैं, ये मसला जो RSS का, आप ये बात भी याद रखें कि RSS जो हिंदुस्तान में यही एक पार्टी या इसी का मंसूबा नहीं है, बल्कि हिंदुस्तान में चाहे कांग्रेस हो चाहे कोई और पार्टी हो, इन सब की पॉलिसी यकसां है, इनकी पॉलिसी में कोई फर्क नहीं है। और आप देख रहे हैं कि कितने लोग जो मस्जिद जो बाबरी मस्जिद का की शहादत, और फिर जिसने असद मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है कि कांग्रेस के दौरे इक्तदार में 40,000 मुस्लिम कुछ फसादात हुए हैं, जिनमें लाखों की तादाद में मुसलमानों को कत्ल किया गया। ये कांग्रेस हो चाहे PDP हो BJP हो, तो ये सब पार्टियां जो हैं इनका माइंडसेट एक जैसा है, इनके माइंडसेट में कोई फर्क नहीं है, ये हिंदुस्तान में अक्लियतों को बर्दाश्त करने के लिए किसी हाल में तैयार नहीं है और किसी न किसी बहाने उनको कत्ल करते हैं, उनको उनका मसक्कर करते हैं। जैसे 84 में आपने देखा कि जब अनजानी गांधी जी को कत्ल किया गया दो सिखों ने, तो दो सिखों के बजाय हजारों की तादाद में वहां सिखों को कत्ल किया गया इंदिरा गांधी के कत्ल के बाद, और फिर वो 84 का जो मसक्कर है सिख भाइयों का, उन पर वो मसक्कर नहीं भूले हैं, उनके नौजवान यानी कई सालों तक उनकी बेटियां जो थी उनके लिए कोई शौहर नहीं मिल रहा था, इस तरह उनके जवान जो है वो बेरहमी के साथ कत्ल किए गए। और फिर ये बात भी आप याद रखिए कि हिंदुस्तान में जो हिंदू बरादरी का माइंडसेट बना दिया गया है, वो माइंडसेट ये है RSS का भी और दूसरी पार्टियों का भी, कि जो मुसलमानों के खिलाफ होगा वो हिंदू उसको अपना पवित्र मानते हैं, अपना देवा यानी
ये देवता मानते हैं ना, देवता मानते हैं। मसलन गुजरात में क्या हुआ, गुजरात में 3000 मुसलमानों को बेरहमी के साथ कत्ल किया गया, और उस वक्त यहाँ आज के जो वजीर आजम है वो उस वक्त वहाँ के वजीर आला थे, और वजीर आजम जो उनको बनाया गया वो इसी बुनियाद पर बनाया गया जिनको इन्होंने गुजरात में 3000 मुसलमानों को कत्ल किया, और इस तरह ये बड़ा बहादुर है, और इसी यही बहादुर अब हिंदुस्तान का एक वजीर आजम बन जाना चाहिए। तो इसी तरह ये यानी इनकी माइंड, इनका माइंड सेट जो है वो इंसानी खून से ये अपने आप को रंगते हैं। और फिर आप देख लीजिए कि यहाँ जो हमारे जो हिंद नवाज पार्टियाँ हैं उन पार्टियों का रोल क्या है, 47 से लेकर आज तक आप देख लीजिए कि नेशनल कॉन्फ्रेंस हो या कांग्रेस हो या पीडीपी हो या पीसी हो या कम्युनिस्ट पार्टी हो, ये सब पार्टियां जितने मजालिम यहाँ दहाए जा रहे हैं उन सब मजालिम के बारे में ये बराबर के शरीक हैं। इनमें से कोई साफ नहीं है, इनमें से कोई इस मसक्कर से और इसका कुबारत गरी से इसको जुदा नहीं किया जा सकता है, बल्कि ये सब इसमें बराबर के शरीक हैं, और इसमें उनका जो जो यहाँ जुल्म हो रहा है, कत्ल गारतगरी हो रही है, जैसे 6 लाख जानों की कुर्बानियाँ हैं जम्मू के 5 लाख को मिलाकर, और फिर इज्जतें लूटी जा रही हैं, असमतें लूटी जा रही हैं, बस्तियाँ उजाड़ी जा रही हैं, और बिला वजह लोगों को जेलों में सड़ाया जा रहा है। तिहाड़ जेल में हमारे बहुत से लोग हैं, इसी तरह दूसरी जेलों में हैं। टोटल नंबर ऑफ कन्विक्ट्स जो है 40 है, डेथ सेंटेंसेस जिनको है वो 2 हैं, सिविल किलिंग्स 2008 में जो कत्ल हुए हैं 152 और 2009 में 84, 2010 में 146, 2011 में 56, 2012 में 36, 2013 में 46, 2014 में 37, 2015 में 3, और कुल मिलाकर 570 लोग अभी भी हमारे जेलों में हैं, और अभी आपने सिविल के लिए सिविल किलिंग्स हैं, और जेलों में नज़रबंद कैदी 411 हैं कुल मिलाकर, जिन पर जिनमें पीएससीबी और कुछ केसों में भी मुलवस हैं, और बीरूनी रियासत 134 हैं। तो हम इन सब के बारे में मुतालबा करते हैं कि इनको पूरी तौर रिहा किया जाना चाहिए, और फिर ये कि नारा देने पर हमारे मसरत साहब को गिरफ्तार करके और फिर पब्लिक से फिर FIR काट कर, सिर्फ इसलिए हमने यहाँ जलसा किया 15 अप्रैल को, और फिर उसमें नारे दिए गए और या पाकिस्तान का झंडा लहराया गया, उस बुनियाद पर FIR काटा गया और उनको गिरफ्तार करके कोर्ट बलवाल जेल ले जाया गया। इसकी हम शदीद अल्फाज में हमने मजम्मत की है, और फिर सनीचर को इसके बारे में हड़ताल भी हुई है और एहतजाज भी हुआ है। इसी तरह दूसरे कैदियों के बारे में भी कहा जा रहा है कि हम कहते हैं कि उनको पूरी तौर रिहा किया जाना चाहिए। तो जहाँ तक पाकिस्तान के बारे पाकिस्तान का ताल्लुक है, हम इंसानी रिश्तों के बुनियाद पर, मैं ये वाज़ह तौर बता देना चाहता हूँ कि इंसानी रिश्ते की बुनियाद पर हमें भारत के 1 अरब 21 करोड़ आवाम के साथ भी इंसानी रिश्ता है, और हम उनको इंसानी रिश्ते के भाई बहने समझते। इंसानी रिश्ता ये हम हमारे लिए सबसे ज़्यादा मुकदम है, चाहे हम ये वतन की बुनियाद पर, हम ये नहीं कहते कि नहीं ये फलां वतन का है इसलिए हम इसके ये हमारा नहीं है या हमारा इसके साथ कोई रिश्ता नहीं। हमारे रिश्तों की बुनियाद जो है वो इंसानियत है, और इस बुनियाद पर हमें हिंदुस्तान के आवाम के साथ कोई दुश्मनी नहीं है, वो हमारे इंसानी रिश्ते के भाई हैं। लेकिन जहाँ तक हिंदुस्तान की हुकूमत और हिंदुस्तान की सियासी क़यादत की पॉलिसियों का ताल्लुक है, उन पॉलिसियों के साथ हमारा इख्तिलाफ है, और ख़ास तौर जम्मू कश्मीर के पूरे खिते को जो उन्होंने फौजी ताकत की बुनियाद पर अपना अपने जेर रखा है, अपने अपना गुलाम बनाए रखा है, हम उसके ख़िलाफ़ हैं और उसकी मुखालफत करते हैं और उसके ख़िलाफ़ लड़ते रहेंगे। जहाँ तक पाकिस्तान का ताल्लुक है, पाकिस्तान हमारे हिंदुस्तान हमारा
حقیق خود ارادیت کا حق تاک بندوق کی بنیاد پر چھین رہا ہے اور پاکستان ہمارے حقیق خود ارادیت کی حمایت کر رہا ہے سیاسی سطح پر بھی اخلاقی سطح پر بھی اور سفارتی سطح پر بھی اور پاکستان نے ہماری آزادی کے لیے تین جنگیں لڑی ہیں اور اکتھر کی جنگ میں ان کا مشرقی بازو ان سے کاٹ دیا گیا اس طرح پاکستان نے قربانیاں دی ہیں ہماری آزادی کے لیے یہ ٹھیک ہے کہ ہماری آزادی جو ہے وہ خود پاکستان کی بقا کے لیے بھی لڑی جا رہی ہے تو اس طرح پاکستان اور بھارت کو اس زمن میں ایک ہی صف میں کھڑا نہیں کیا جا سکتا بلکہ بھارت ہمارا پیدائشی اور بنیادی حق طاقت کی بنیاد پر چھین رہا ہے اور پاکستان ہمارے جائز حق کی اصولی بنیادوں پر حمایت کر رہا ہے اس لیے ہم بجا تو کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان ہمارا محسن ملک ہے وہ ہمارے حق خود ارادیت کی حمایت کر رہا ہے اور اسی طرح ہم یہاں کہنا چاہتے ہیں کہ جہاں تک آج کی جو حکومت ہے یہ حکومت آپ کو بہرحال لگ رہا ہوگا کہ بھئی یہاں جو مفتی صاحب جو آئے ہیں وزیراعلیٰ بن کر بی جے پی کے ساتھ الحاق کر کے اتحاد کر کے تو آپ ان کے بارے میں جان لیں کہ بھئی یہ ان کا جو اپروچ ہے وہ نیشنل کانفرنس کے لیڈروں کے مقابلے میں مختلف ہے وہ نیشنل کانفرنس کے لیڈر جو تھے وہ بہرحال صرف ایک جذباتی ان کو اقتدار کے ساتھ وابستگی ہے وہ اقتدار کے بغیر جی نہیں سکتے لیکن یہ جو مفتی صاحب ہیں مفتی صاحب ذہنن بھی اور قلبی لحاظ سے بھی اعتقادن بھی یہ ہندوستانی ہے اس کے بارے میں آپ کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے اب یہ آپ کو سڑکوں کا فریب دے گا اب یہ آپ کو مراعات دے گا اب یہ آپ کو بڑے بڑے منصوبے آپ کے سامنے رکھے گا اور بڑی لالچ دے گا لیکن مقصد اس کا یہ ہوگا کہ یہاں کے لوگ ہندوستان کے بن جائیں ہندوستان کے ساتھ ان کا رشتہ ہو اور ہندوستان کا جو پوجی قبضہ ہے اس کو یہ کسی نہ کسی طرح قبول کریں جیسے آپ بار بار سن رہے ہیں کہ کہتے ہیں کہ ہم مسئلہ کشمیر حل کریں گے میں نے کہا ہے پہلے بھی یعنی ان کے پاس مسئلہ کشمیر کا حل کیا ہے سوائے اس کے کہ وہ سٹیٹس کو منوانا چاہتے ہیں اور انہوں نے جو الیکشن جیتنے کے بعد کہا ہے کہ ہم نے ہمارے الیکشن میں پاکستان نے بھی حمایت کی یہاں کے عسکریت والوں نے بھی حمایت کی اور حریت والوں نے بھی حمایت کی یعنی اس سے بڑھ کر کوئی جھوٹ اور نہیں ہو سکتا ہے ہماریہ برابر یہ جھوٹ ہے کہ یہاں عسکریت نے ان کی حمایت کی یا پاکستان نے یا حریت نے یہ بالکل فریب کاری ہے اور فریب دے رہا ہے لوگوں کو اس کے بارے میں آپ لوگوں کو بہرحال ہوشیار رہنا چاہیے میں نے جو آپ سے کہا کہ ہماری جو کمزوریاں ہیں ہمارے جوان اس وقت شراب کی طرف لے جائے جا رہے ہیں منشیات کی طرف لے جائے جا رہے ہیں اور بدیوں اور برائیوں میں ان کو ملوث کیا جا رہا ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہماری لڑکیاں جو ہیں وہ بھارت کو بھیجی جا رہی ہیں میں نے خود دیکھا ہے ایک روز بی بی سی میں اور انہوں نے کہا ایک فوٹو آیا تھا وہاں راجستھان سے راجستھان میں ایک شہر ہے کوٹا میں یہاں بتایا گیا کہ وہاں 200 کشمیری لڑکیاں جو ہیں وہاں پڑھ رہی ہیں اور میں نے فوٹو میں دیکھا کہ ایک لڑکی آگے تھی سامنے بیٹھی ہوئی تھی بینچ پر سربراہنا تھی اور اس کی پشت پر دوسرا ایک نوجوان تھا اس نے اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھے تھے اور اس طرح وہ جو فوٹو یہاں آئی جس میں وہ لڑکیاں تھیں اور بتایا گیا یہ کشمیر کی لڑکیاں ہیں تو آپ خود اندازہ کریے کہ ماں باپ ان لڑکیوں کے جو ان کو اتنی دور بھیجتے ہیں تو اس ماں باپ کے ان کی غیرت کہاں گئی ہے اس طرح تو ہماری غیرت کا جنازہ نکلا ہوا ہے کہ جب ہم اپنی بیٹیوں کو دور دراز مقامات پر پڑھنے کے لیے بھیجتے ہیں اور پھر معلوم ہی نہیں ہوتا ہے کہ یہ وہاں کس حال میں رہتی ہیں اور کیا ہے کن لوگوں کے ساتھ کن جوانوں کے ساتھ ان کے روابط ہیں اور پھر آپ نے گزشتہ دنوں آپ نے سنا ہوگا کہ ایک ہسپتال میں ایک لڑکی نے بچے کو جنم دیا جنم دینے کے بعد ہی وہ غائب ہو گئی آپ نے پڑھا ہوگا اخبار میں
यानी जन्म देने के बाद ही वो गायब हो गई, मतलब ये है कि वो हराम बच्चा था, उसको उसका कोई यानी निकाह के बाद का वो बच्चा नहीं था। तो इस तरह ये बातें जो हम मगरिब के बारे में सुनते थे कि वहाँ नालियों में हराम बच्चे उठाए जाते हैं, यही हाल आपका यहाँ भी होगा जो सूरत हाल आपने इख्तियार की है। अभी आज सुबह हमें बताया गया कि भाई ये जो ओंतीपोरा में यूनिवर्सिटी चल रही है, वो यूनिवर्सिटी उसका नाम रखा गया है शायद इस्लामिक यूनिवर्सिटी, लेकिन वहाँ इतना यानी वहाँ इतनी बेहयाई, इतनी बेशर्मी और इतनी जो यानी अखलाकी बेराहरवी वहाँ देखी जा रही है, उसका अंदाज़ा नहीं किया जा सकता। इस तरह हमारे कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में और यहाँ जो इस ये जो अखलाकी बेराहरवी का माहौल पैदा किया जा रहा है, जब तक हम इसको चेक ना करें, जब तक हम इन चीज़ों को का इलाज ना करें और जब तक हम अपने अंदर इस्लामी करेक्टर पैदा ना करें, किरदार पैदा ना करें और हम में जो बदियां और बुराइयां पैदा हो चुकी हैं, जब तक हम इनको दूर नहीं करेंगे, उस वक्त तक हमें अल्लाह ताला की मदद नसीब नहीं हो सकती। हाँ, ये जो पाकिस्तान के जो 47 के रिफ्यूजी हैं उनको भी यहाँ बसाने का मंसूबा है, उनके बारे में भी हम कहते हैं कि वो उनको स्टेट सब्जेक्ट दिए जाने के का प्रोग्राम है, उसकी भी हम शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं, मुखालफत करेंगे। और ये यहाँ के जम्मू कश्मीर के आवाम की जो डेमोग्राफी है, यहाँ का जो आबादी का तनासुब है, उसको बदलने के ये हरबे हैं और इन हरबों को हमें मुतहिद होकर, यकजा होकर और यकसा होकर हमें इनकी मुखालफत करना है और ये सब चीज़ें हमने रोकनी हैं, इंशाल्लाह ऐसा नहीं होने देना है। तो ये जो हरबे हैं, साम्राज्य हरबे, इन हरबों के में जब तक हम यकसू होकर, यकजा होकर, यकरुख होकर इनकी मुखालफत नहीं करेंगे, उस वक्त तक बहरहाल ये चीज़ें आगे बढ़, ताकत की बुनियाद पर इन चीज़ों को बढ़ाया जा रहा है। और इसी तरह ये जो सैलाब आता 2014 में जो सैलाब आया, उस सैलाब के बारे में जो तहकीकात हो रही है, उस तहकीकात में ये देखा गया है कि जितनी भी यहाँ महफूज जगहें हैं जम्मू कश्मीर के पूरे खत्ते में, ख़ास तौर वादी में, कि जितनी महफूज जगहें हैं, उन जिन जगहों में यहाँ लोग आबादी हासिल कर सकते थे, मकान बना सकते और बस सकते थे, वो सारी ऊंचाइयाँ, जो है वो फौज के कब्जे में। और ये भी एक बहुत बड़ी मुसीबत है, बहुत बड़ा अजाब है ये, बहुत बड़ा हरबा है ये, यहाँ के लोगों को जेर करने के लिए, यहाँ के लोगों की गुलामी को तकवीत पहुँचाने के लिए, इसको दवाम बख्शने के लिए ये है कि भाई यहाँ के जो पुश्तनी बाशिंदे हैं उनके लिए मकान बनाने के लिए, उनके सैलाब के मौके पे उनके तहफ़ के लिए जो जहाँ कहीं वो जा सकते थे वो फौज के कब्जे में है। और इस तरह ये एक और टेररिज्म है जो हम पर मुसलत किया जा रहा है। अब बातें की जा रही हैं कि भाई ये इतिहाद हो, सब हाथ मिलकर, हम इसके खिलाफ नहीं, हमने 18 अगस्त 2014 को ऐलान किया था कि हम इतिहाद के लिए अपील करते हैं, और ये जो हमने कुछ शराइत भी सामने रखे थे कि भाई इन शराइत की बुनियाद पर जो हजरात आ सकें और फिर एक मुतहदा फोरम बने, जो इशू बेसिस पर ही सही, लेकिन जो इन इशू बेसिस पर जो मुश्तरक तौर इकदाम करें, लेकिन आज तक उस सिलसिले में कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई है, कि सब सोचते हैं, बातें करते हैं, लेकिन बहरहाल इकदाम नहीं किया जाता है। हम इसके खिलाफ नहीं हैं, लेकिन बहरहाल हमें माजी का भी तजुर्बा करना चाहिए कि भाई एक इतिहाद जो था 10 साल तक, उस इतिहाद को उसमें क्यों रखना पैदा हुआ, वो इतिहाद कैसे टूट गया, उसके वजूह असबाब क्या थे, उन जब तक उन वजूह असबाब को दूर नहीं किया जाएगा, आइंदा जो भी इतिहाद बनेगा उसके बारे में ये गारंटी नहीं दी जा सकती है कि वो मुस्तहकम होगा और वो पायदार रहेगा, जब तक उन कमजोरियों को दूर नहीं किया जाएगा। तो इस सेमिनार में हम उन शहदा को जो हाल ही में शहीद हुए हैं,
तिराल में दो जवान हमारे शहीद हुए हैं और फिर नारबल में एक और जवान शहीद हुआ है पुलिस के हाथों और वहाँ आर्मी के हाथों त्राल में हम इन शहदा को खराज अकीदत पेश करते हैं और तमाम शहदा को जो 1,00,000 के करीब 1990 से लेकर आज तक यहाँ शहीद हुए हैं और जो शहदा के 600 मज़ार आबाद हो चुके हैं हम उन सब की रूहों को यकीन दिलाना चाहते हैं कि आपको जो मिशन था आपने जिस मकसद के लिए अपनी जवानियाँ कुर्बान की हैं उन उस मकसद को हम इंशाल्लाह ज़ाया नहीं होने देंगे हम उसकी इंशाल्लाह मुसलसल खिदमत करेंगे और उसको हम कामयाब बनाने की कोशिश करते रहेंगे कि आपकी रूहों तक हम ये पैगाम पहुंचा देना चाहते हैं। तो इस तरह जो आज का ये सेमिनार था इस सेमिनार में हमने आप बाकी मुकर्रर हज़रात ने भी इन सब बातों को आप जहन में रखें एक नज़रियाती जंग है जो एक नज़रियाती जंग हम लड़ रहे हैं एक यानी एक तरफ हिंदूइज्म है हिंदू मैथोलॉजी है और हिंदू जहन है वो जहन जिसको मैंने असम्बली में भी इन लोगों से कहा था वो चमनलाल गुप्ता साहब और दूसरे हजरात थे मैंने उस वक्त भी उनको कहा है कि आपका आपकी जो सोच है आपका जो जहन है ये बीमार जहन है जो इंसानियत को तकसीम करें और जो जो जिनके इकदाम में इंसानी और अखलाकी कदरों की कोई पासदारी ना हो वो तो बहरहाल बीमार जहन ही हो सकता है लेकिन हमें इन चीज़ों से खुद पहले परहेज करना है और फिर हम दूसरे को भी कह सकते हैं कि तुम्हारी पॉलिसी और तुम्हारा अंदाजकार जो है तरीकार जो है वो गलत है इस इंसानी और अखलाकी अकदार के खिलाफ लेकिन ये बात उस वक्त चलेगी जब हम अपनी कमजोरियों को दूर करें तो हम अपने जवानों को दरमदाना अपील करेंगे कि वो कुरान और उसवे रसूलुल्लाह से रहनुमाई हासिल करें कुरान और उसवे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए सर चश्मे हिदायत है सर चश्मे रहनुमाई है और जब तक हम कुरान और सुन्नत की बुनियादों पर अपनी इंफरादी सतह पर भी अपने घरों में भी अपने महलों में भी और अपनी सोसाइटी में जब तक हम इन बुनियादों पर अपनी इस्लाह न करें इस्लामी लिटरेचर आपको पढ़ना चाहिए कुरान पाक आपको तफहीमुल कुरान खास तौर आपको मुताला में रखना चाहिए और दीनी किताबें पढ़नी चाहिए और फिर दूसरे लोगों तक दीनी किताबें पहुँचाने का फरीजा अंजाम देना चाहिए और फिर सबसे ज़्यादा जो आपके हमसाए हैं सिख भाई हैं हिंदू भाई हैं ईसाई भाई हैं उनके साथ आपका रवैया नहायत मुशफिकाना बरादराना और हमदर्दाना होना चाहिए जैसे रसूल पाक ने एक हदीस पाक में फरमाया है कि अगर तुम अगर तुम्हारे घर में गोश्त पके तो उसमें ज़्यादा पानी डाला करो ताकि अपने हमसाए तक भी पहुँचा सको और अगर ऐसा नहीं कर सकोगे तो गोश्त पका होगा उसकी हड्डियाँ आपको सहन में नहीं फेंकनी चाहिए या यहाँ तक कि तुम्हारे हमसाये का लड़का देखेगा तो वो कहेगा कि हमारे यहाँ साग बता था हमारे हमसाये के यहाँ गोश्त पक रहा था यानी इस हद तक हमसाये के हकूक का तहफ़ किया जा गया है और फिर ये जो एक भारत ये जो इसके ये क्या है ये आरएसएस के एक लीडर ने ये भी कहा है कि ये जो मसाजिद हैं मसाजिद के बारे में उनने कहा है कि ये आम मकानात हैं इनको किसी भी वक्त मिसमार किया जा सकता है आप देख लीजिए नज़रियाती जंग क्या है यानी ये लोग मसाजिद को जो अल्लाह के घर हैं जिनमें मुसलमान इबादत करता है उनको आम मकानों का दर्जा देकर मिसमार करने की लाइसेंस हासिल करते हैं और हमें हमारे दीन ने कुरान ने अल्लाह ने हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको फरमाया है अल्लाह ताला ने फरमाया है वला तसुल्लजीन यदूना मिन दुनिल्लाह ये लोग जो बुतों की परस्तिश करते हैं तुम्हारे सामने तुम्हें उन बुतों के बारे में भी कोई गलत बात नहीं करनी चाहिए और फिर सूरह हज में अल्लाह ताला फरमाता है कि ये जो फसाद और फितने हैं अगर इन फसाद और फितनों को मिटाया न जाए अदल और इंसाफ की बुनियादों पर फिर यहाँ जो बुत हैं जो ये मंदिर हैं और जो गिरजाएं हैं और जो मसाजिद हैं उनका तहफ़ बरकरार नहीं रह सकता यानी कुरान हमें यानी आप देखें कि मसाजिद का तहफ़ और हत्ता के जवा हैवानों का तहफ़
ताकि इनके बुतों का तहफ़ उनका एहतराम भी उनके बारे में भी कोई ऐसी बात नहीं कहनी चाहिए जिससे उनके दिल दुख जाएं। लेकिन इनकी आइडियोलॉजी क्या कि मसाजिद को भी मिसमार करने के दर पे हैं और ये भी इनकी पॉलिसियों में ये चीज़ें शामिल हैं। इसलिए आपको ये बात समझनी चाहिए कि आरएसएस का के मंसूबे और हमारी जिम्मेदारी। आरएसएस के मंसूबे तकरीबी मंसूबे हैं और उनमें इंसानी और अखलाकी कदरों की कोई पासदारी नहीं है। हमारी ये जिम्मेदारी है कि हमारे पास जो अदल इंसाफ का निज़ाम है, अल्लाह ताला का भेजा हुआ कुरान और उसवे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन तालीमात को हम आम करें, उन तालीमात को हम अपने घरों में इंफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी में उनको अमली शक्ल दे दें, उनकी हिफाजत करें। और वही एक चीज़ इन आरएसएस और कांग्रेस और हिंदुस्तान के इन मंसूबों का तोड़ हो सकता है। इसके बगैर कोई और तोड़ नहीं हो सकता है। बाकी अल्लाह ताला हमें कामयाबी अता करें। हाँ, हम ये भी कहना चाहते हैं कि यहाँ जो मसलकों की बुनियाद पर जो यहाँ मुख्तलिफ ग्रुप्स बने हुए हैं, हम उनसे भी अर्ज़ करेंगे कि अव्वल तो मसलक की बुनियाद पर कोई अलग ग्रुप बनाना, मसलक की बुनियाद पर अलग अलग मसाजिद तामीर करना, ये बहरहाल उम्मत की जो उम्मत का जो तसव्वुर है, मिल्लत का जो तसव्वुर है, ये उसके मुनाफी है। हम ये दरमदाना अपील करेंगे कि भाई मसलकी इख्तलाफात से बालातर होकर जो बुनियाद इस्लाम ने इस्लाह के लिए इतिहाद के लिए दी है, वा तस्मू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह ताला के दीन की रस्सी को मजबूती के साथ पकड़ो और अलग अलग राहें इख्तियार मत करो। तो मैं इस वक्त जो मसलकी बुनियादों पर अलग अलग फिरके बने हैं, अलग अलग पार्टियां बनी हैं, उन मसलकी इख्तलाफात से बालातर होकर आप जम्मू कश्मीर के मसले कश्मीर को हल करने के लिए ये जो करारदादों की बुनियाद पर जो वादे हिंदुस्तान ने किए हैं, और फिर मिल्लत में जो इतिहाद हो शिया सुन्नी इत्तेफाक होना चाहिए मसलकों की बुनियाद पर, और आपस में इतिहाद होना चाहिए, कोई टकराव नहीं होना चाहिए, कोई तनाव नहीं होना चाहिए, एक दूसरे के खिलाफ कोई जहर अफशानी नहीं की जानी चाहिए। ये हमारी जिम्मेदारियां हैं और जब हम ये जिम्मेदारियां पूरी करेंगे तो अल्लाह ताला हमारी मदद करेगा। और फिर मैं आपको ये बात भी बताऊंगा कि हम इसराफ करते हैं। अभी मकान बनाना होता है तो चार मंजिला मकान बनाते हैं, हालांकि ज़रूरत ये होती है कि दो मंजिलों में भी एक कुंबे दो कुंबे भी बस सकते हैं, लेकिन ये फजूल खर्ची, ये इसराफ जो हम कर रहे हैं शादियों के मौके पे और दूसरी तकरीबात में या मकानात बनाने में, इन चीज़ों से हमारी कौम को बिल्कुल एतराज़ करना चाहिए, देखना चाहिए कि हम गुलाम हैं। और सबसे पहले जो हमारा टारगेट होना चाहिए, सबसे ज़्यादा जिस चीज़ को हमें प्रायोरिटी देना चाहिए वो आज़ादी है, वो ऑक्यूपेशन से आज़ादी हासिल करना, इसको सबसे ज़्यादा हमें प्रायोरिटी देना होगी। और उसके लिए जितना भी हमें कुर्बानियों की ज़रूरत पड़े वो हमें पेश करनी चाहिए, फजूल खर्चियों से बाज आना चाहिए। और ये जो पार्टियां हैं जो काम कर रही हैं फील्ड में, उनकी माली मदद करनी चाहिए, उनके लिए ज़राया और वसाइल फराहम किए जाने चाहिए ताकि वो इस जुदजहद को आगे ले जा सकें। तो इस तरह ऐसा माहौल बनाया जाए जिस माहौल में हम एक तामीरी माहौल, तामीरी समाज पैदा करें जिसमें अखलाकी कदरों और इंसानी कदरों की भरपूर पासदारी हो, तो अल्लाह ताला हमारी मदद करेगा। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्म बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا
ایک بار میں اور آپ سے کہوں گا کہ زبانوں کے بارے میں آپ اسلام نے آپ کو اجازت دی ہے جو بھی زبان آپ سیکھنا چاہیں سیکھیں, لیکن تین زبانیں آپ کے لیے فرض ہیں, عربی, فارسی اور اردو. یہ تین زبانیں آپ کو ہر حال میں حاصل کرنی چاہیے, خاص طور اردو. میں میرے پاس جب کوئی زبان آتا ہے اور میں اس سے کہتا ہوں کہ اردو آپ پڑھ سکتے ہیں, وہ کہتا ہے نہیں جی اردو نہ اردو میں نہیں جانتا. میں اللہ کو گواہ ٹھہرا کر کہتا ہوں کہ مجھ میں لرزہ طاری ہو جاتا ہے. یعنی جب ہمارا جوان اردو زبان نہیں جانتا ہے تو وہ سارے لٹریچر جو اردو زبان میں ہے وہ اس سے کیسے واقف ہو جائے. اس لیے اردو زبان کی طرف خاص طور سے